शेख हसीना के बेटे का रिपब्लिक भारत में हसीना के बेटे ने साफ कहा है कि जिस तरीके के हालात बांग्लादेश में हैं, उसे बनाने में 3 से 4 देशों का हाथ इसमें शामिल है। एक बड़ी साजिश विदेशी ताकतों की तरफ से यहां पर की गई है, जिसकी वजह से बांग्लादेश में जो तख्ता पलट हुआ है वो सब हो पाया। सीधे तौर पर कहा गया है कि हालात बिगड़ने में 4 से 5 देश इसमें शामिल हैं और पूरी तरीके से हालातों को बिगाड़ा गया है। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ विदेशी ताकतें हैं, पाकिस्तान और ISI भी इसमें शामिल है। इसका जिक्र करते हुए यहां शेख हसीना के बेटे नजर आए हैं। ISI का हाथ भी इसमें हो सकता है, ये शेख हसीना के बेटे की तरफ से कहा गया। हमले के दौरान जिस तरीके की नारेबाजी की गई है और क्या कुछ कहा है बातचीत में रिपब्लिक भारत से, आपको वो भी सुनाते हैं। So sir, your mother is here in New Delhi. Did you manage to speak to her? Yes, sir. We've been in touch. I spoke to her earlier today. My cousin spoke to her later in the day. She's in good spirits. She's very, very disappointed, very deeply hurt and disappointed because she gave her heart and soul for the country and she really wanted to improve the lives of the people in the country, which she did. And then, you know, a vocal minority turned against her. Do you think any foreign influence was there disrupting the country, disrupting the environment? Absolutely. I have no doubt. I have absolutely no doubt. I don't have any direct evidence, but I'm sure there were at least one or two countries involved. So any countries you suspect is directly involved in them? Well, we know for a fact that BNP Jamaat are heavily funded by ISI from Pakistan. In recent times, the U.S. has also really tried to oppose her. So, in every election, so who knows? So, 4 से 5 देश है ये साजिद के द्वारा कहा गया है। साजिद ने ये भी कहा है 1 घंटे पहले जब उनसे बातचीत की गई थी कि आखिरकार क्या कुछ पश्चिम यहाँ पर बांग्लादेश में हो सकता है और कैसे ये स्थिति बनी है वो भी आपको सुनाते कि सिर्फ 1 घंटे पहले तख्ता पलट से उन्होंने क्या कहा था। তাজের আপনারা যে বঙ্গবন্ধুর মেয়ে শেখ হাসিনার বিরুদ্ধে বলছেন, আজকে শেখ হাসিনা না থাকলে বাংলাদেশ এতদূর আসতে পারত? অসম্ভব, কেউ কল্পনা করতে পারে নাই যে বাংলাদেশ এরকম উন্নতি করবে, এরকম উন্নয়ন হবে। ঠিক আছে, শেখ হাসিনার পর আপনাদের কি হবে সেটা আমারও চিন্তার বিষয় না, আমাদের আমার পরিবারের আর চিন্তার বিষয় না, আপনারা বুঝবেন। এটা আর আন্দোলন না, যখন পুলিশ হত্যা করা হচ্ছে, নিরীহ মানুষের উপর হত্যা করার কাণ্ড চলছে, মানুষের বাসায় আগুন দেওয়া হচ্ছে, জার্নালিস্টদেরকে হত্যা করা হচ্ছে, এটা হয়ে গেছে সন্ত্রাস। ল এনফোর্সমেন্ট এজেন্সি, বিজিবি এবং কি আমাদের মিলিটারির প্রতি আমার আহ্বান যে আপনাদের দায়িত্ব হচ্ছে আমাদের দেশের মানুষকে নিরাপদ রাখা এবং আমাদের দেশকে নিরাপদ রাখা, আমাদের দেশের সংবিধানকে নিরাপদ রাখা, সংবিধানকে রক্ষা করা। তার মানে 1 মিনিটের জন্য কোনো অনির্বাচিত সরকার আমাদের ক্ষমতায় আসতে দিবেন না, এটা হচ্ছে আপনাদের দায়িত্ব। কারণ সেইটা হলে আমরা আবার পাকিস্তানের মতন হয়ে যাব, আমাদের এই যে 15 বছরের উন্নতি উন্নয়ন সব শেষ হয়ে যাবে, বাংলাদেশ এর থেকে আর কোনোদিন ফিরে আসবে না। আমিও সেটা চাই না, আপনারাও সেটা চান না। আমি সজীব ওয়াজের জয় যতদিন আমার পক্ষে সম্ভব আমি সেটা হতে দেব না। तो 2 महीने से बांग्लादेश में सुलग रही कोटा प्रणाली की आग शेख हसीना के इस्तीफे के बाद भी शांत नहीं हुई। अभी भी बांग्लादेश अशांत बना हुआ है, सड़कों पर प्रदर्शन हो रहे हैं, जिसके बाद अब सवाल है कि बांग्लादेश में अब आगे क्या होगा। रिपोर्ट देखिए। पहले कोटा प्रणाली को लेकर बवाल, सड़कों पर लोगों का प्रदर्शन और फिर तख्ता पलट। इन्हीं 3 तस्वीरों के इर्द गिर्द शेख हसीना के इस्तीफा देने की कहानी घूम रही है, लेकिन अभी भी बांग्लादेश अशांत है। लोग अभी भी सड़कों पर विरोध कर रहे हैं,
घरों में आग लगाई जा रही है, अल्पसंख्यकों को मारा जा रहा है, सेना हालात संभालने के लिए मार्च कर रही है, जिसके बाद सवाल उठता है कि अब आगे क्या, कब बांग्लादेश में स्थिति सामान्य होगी, कब बांग्लादेश दोबारा अपनी पटरी पर लौटेगा। दो महीने पहले 5 जून को ढाका हाईकोर्ट के फैसले से शुरू हुई कहानी का अंत ऐसा हुआ कि शेख हसीना को इस्तीफा देना पड़ा। दो महीने में ही बांग्लादेश के माहौल ने ऐसा मोड़ लिया कि सेना ने तख्ता पलट कर दिया। हाल ऐसा हुआ कि जिस शेख हसीना को कुछ समय पहले तक दुनिया के प्रभावशाली लीडर्स में गिना जा रहा था, बांग्लादेश की इकॉनमी को बदलने वाला मसीहा माना जा रहा था, उन्हीं शेख हसीना के लिए बांग्लादेश इतना असुरक्षित हो गया कि महज 45 मिनट के अल्टीमेटम में देश छोड़ना पड़ा। दरअसल नौकरियों में आरक्षण खत्म करने की मांग को लेकर भड़के विरोध प्रदर्शन ने बांग्लादेश की स्थिति बिगाड़ दी। अधिकारियों को बस और ट्रेन सेवा बंद करनी पड़ी। पूरे देश में स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए। इस प्रदर्शन में कई लोगों की मौत हो गई, जबकि हजारों लोग घायल हुए। कई दिनों तक चले इस प्रदर्शन के बाद भी लोग सरकार की कोटा प्रणाली के खिलाफ सड़कों पर अड़े रहे। शेख हसीना सरकार पर आरोप लगा कि ये कोटा सिस्टम भेदभावपूर्ण है। इसी बीच शेख हसीना के एक बयान ने इस प्रदर्शन को और भी उग्र कर दिया। शेख हसीना ने प्रदर्शनकारियों को पाक समर्थक यानी गद्दार कह दिया, जिसके बाद विरोध प्रदर्शन और हिंसक हो गए। शेख हसीना ही नहीं, उनकी पार्टी के नेताओं के बयान के बाद पूरे देश में ऐसा माहौल खड़ा हो गया कि हालात काबू से बाहर हो गए। इस बीच सही समय पाकर सेना ने देश में तख्ता पलट कर दिया। आर्मी चीफ जनरल वकार उस जमान ने देश की कमान संभाल ली और शेख हसीना को बांग्लादेश छोड़कर भारत आना पड़ा। सवाल उठता है कि बांग्लादेश में तख्ता पलट के बाद अब आगे क्या, कब सड़कों पर हो रहा विरोध प्रदर्शन खत्म होगा, कब बांग्लादेश में भड़के हिंसा की आग शांत होगी, क्या सेना जिसने 2007 और 2009 में केयर टेकर सरकार बनाई थी उसी तरह की सरकार एक बार फिर बनेगी, या फिर अंतरिम सरकार बनाने के बाद दोबारा चुनाव होंगे, दोबारा सरकार बनेगी। हालांकि इन्हीं सवालों के बीच बांग्लादेश में हालात नाजुक बने हुए हैं, जिसके बाद अब देखना है कि कब दो महीने से बांग्लादेश में भड़की ये हिंसा शांत होगी। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। तो बिल्कुल आपने देखा कि किस तरीके के हालात यहाँ पर बने हुए हैं, लेकिन अब आपको हम ग्राफिक्स के जरिए दिखाने की कोशिश करेंगे शेख हसीना के परिवार के बारे में जानकारी हम यहाँ पर आपको देंगे कि हसीना का परिवार आप पहले समझ लीजिए। शेख मुजीबुर रहमान, आपने देखा वो प्रधानमंत्री रहे और किस तरीके से उनकी प्रतिमा को तोड़ा गया इस हिंसा में, वो भी आपने देख लिया। और इनके बेटे यानी कि शेख कमाल और इसी के साथ में बेटी शेख रेहाना और एक और बेटे शेख मुजीबुर रहमान के जिनका नाम शेख जमाल था। और अगर बेटी की बात करें तो शेख हसीना जो कि अभी आपने देखा कैसे उन्होंने भारत में शरण ले रखी है। शेख रसेल की बात करें तो 1975 में हत्या कर दी गई थी। और इसी के साथ में अब बेटी शेख हसीना की बात करें, इनके परिवार के बारे में भी जान लीजिए। सजीब वाजेद जिनका आपने बयान अभी सुना कि किस तरीके से उन्होंने हालातों के बारे में जानकारी दी। और बेटी साइमा वाजेद की बात करें अगर तो ये शेख हसीना की बेटी है, ये शेख हसीना का परिवार है। लेकिन जिस तरीके के हालात अभी यहां पर बने हुए दिखाई दे रहे हैं, ये पूरा परिवार कहीं ना कहीं राजनीति से जुड़ा रहा। खास तौर पर शेख मुजीबुर रहमान की अगर बात करें तो आपने देखा कि उन्हें बंगबंधु के नाम से भी यहां पर जाना जाता है और कैसे उनकी प्रतिमा को यहां पर तोड़कर खंड खंड कर दिया गया। आगे